मैं ऐसे ही बैठी हुई थी उदास सी। किसी ने आके ऐसे ही पूछ लिया, क्या बात हो गई। आंखें भरी हुई थी। दिल से एक आवाज़ आई। कुछ नहीं बता सकती, बस इतना है, जो परमात्मा करता है वो अच्छे के लिए करता है, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं।